वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं मोहम्मद तलहा और साथ है मेरे उसामा भाई। व्यूअर्स, आज जो मेरा टॉपिक है वो है बजरी पैलेस का इन्वायरमेंट यानी माहौल। वीडियो देखने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलिएगा। अब चलते हैं वीडियो की तरफ। व्यूअर्स, होता ये है कि अक्सर भाई जब नए पैरट्स वगैरह लेके आते हैं या बर्ड कोई भी तरह के लेके आते हैं, वो उन्हें इस तरह की जगह पे रख देते हैं जहाँ गर्मी हो, या गैलरीज वगैरह में रख देते हैं, जिसकी वजह से यार अक्सर बर्ड बीमार हो जाते हैं। या उनकी सांस वगैरह यार फूलना शुरू हो जाती है। और भाई लोग शावर भी नहीं मारते, जिस तरह का आजकल जुलाई का मौसम है और काफ़ी ज़्यादा गर्मी भी है। भाई यार उन्हें इस तरह की जगह पे रखा करें जहाँ मौसम वगैरह अच्छा हो, यार हवा क्रॉसिंग वगैरह होती जाए। मैंने तो पहले भी एक दो भाई को बताया था कि उन्हें अच्छी जगह पे रखा करें जहाँ हवा क्रॉस वगैरह होती रहे और बर्ड भी खुश रहें। ये देखें, जैसा कि मैंने इन्हें एक पौधे के नीचे रखा हुआ है और इस तरफ मैंने आज कपड़ा लगाया। यार आज काफ़ी ना गर्मी थी और इधर धूप भी काफ़ी आ रही थी, और मैंने ये कपड़ा लगा दिया ताकि ना अंदर धूप ना आए, और हर तरफ से तकरीबन इसको हवा लग रही है पिंजरे को, और बर्ड भी खुश हैं। अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने इनको शावर मारा है। इस तरह का आप शावर ले लें, ये देखें, और इसमें पानी भर लें और आप इनको थोड़ा बहुत मारते रहेंगे और ये सही रहेंगे। ये देखें, इससे ये होता है भाई लोग बर्ड नहा भी लेते हैं और ठंडे हो जाते हैं, जिसकी वजह से उन्हें गर्मी नहीं लगती। आप तकरीबन दिन में यार 3-4 दफ़ा इसको ना शावर मारा करें और इनका पानी चेंज किया करें बार बार, ताकि ये ताज़ा पानी पिए और ठंडा पानी हो। और इस मौसम में इन्हें तकरीबन भाई ज़्यादातर ना आप ठंडी चीज़ें डाला करें, मतलब कोई ग्रीनरी वगैरह भी डाला करें जो ठंडी हो, और इन्हें इस तरह की जगह पे रखें जहाँ हवा क्रॉस होती रहे। इससे ये होगा तो आपके बर्ड बीमार भी नहीं होंगे और खुश रहेंगे। अच्छा फिर भी, और अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं अगली वीडियो में।